हाय फ्रेंड्स, मैं हूं मानव। वेलकम टू मूवी शूवी। दोस्तों, फ्राइडे को एक अच्छी सी सीरीज़ रिलीज़ हुई थी जिसका नाम है हिकअप्स एंड हुकअप्स। से काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न टेक है ऑन सेक्सुअलिटी, ऑन वुमेन एम्पावरमेंट, उनके फीलिंग्स और उस सब के बारे के अंदर है। फैमिली बॉन्ड, सिस्टर और ब्रदर का प्यार, और ओपनली थोड़ा डिस्कशन करना, और साथ ही साथ में कॉमेडी का तड़का। और इसके अंदर आपको लारा दत्ता दिखेंगे, प्रतीक बब्बर दिखेंगे, चैंग मुझे काफ़ी बढ़िया लगा उसका रोल यहाँ पर, फिर मीरा चोपड़ा बहुत बढ़िया लगा। पर प्रॉब्लम यहाँ पर ये थी, क्यों मैंने इसको सबसे लेट में देखा, वो थी दोस्तों उसके डायरेक्टर साहब कुणाल कोहली। जब उन्होंने रामयुग बनाई थी तो मेरे को तो बिल्कुल ऐसा लगा था कि इसके ऊपर तो सब विश्वास ही उठ गया था। तो मुझे ऐसा लगा कि यार अगर मुझे कुछ कंटेंट देखना है तो मैं पहले सब कुछ देख लूँ, इधर उधर अपना पूरा मन भर लूँ, और उसके बाद अगर मेरे को कुछ नहीं बचेगा देखने के लिए तो फिर मैं ये देखने बैठूंगा। और ऊपर से जो लायन गेट है उसके लिए आपको 99 रुपये मंथली की आपको फ़ीस देनी पड़ती है, तब आपके पास ये एक्सेस आता है। बहरहाल मेरे पास 1 महीने का फ्री ट्रायल था, तो मैंने कहा चलो फ्री में अगर देखने को मिल रहा है तो चलो हम देख सकते हैं। तो वसुधा राव 39 ईयर्स की एक वुमन है और उसको डाइवोर्सी है, और शी वांट्स टू हैव सम फन इन आवर लाइफ। और वो फन को कैसे गो अबाउट करती है, और उसका जो इकोसिस्टम है आसपास वो इस तरीके का है कि उसकी एक टीनेजर डॉटर है, और क्योंकि वो टीनेजर है तो वो अपनी पहली बार ज़िंदगी में सेक्सुअलिटी एक्सप्लोर कर रही है, तो उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा फ़नी एलिमेंट्स आते हैं जो वो स्कूल में करती है। और अखिल राव जो उसका ब्रदर होता है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है, क्योंकि पहले बात तो उसको खुद को बड़ी प्रॉब्लम है कोई भी कमिटमेंट से, बट वो कैजुअल अफेयर्स के लिए ओके है, और फाउंडर है केचअप ऐप का, को फाउंडर है रादर। और वो उसी ऐप को थ्रू यूज़ करके अपनी बहन का कुछ हुकअप कराना चाहता है फॉर वेरियस रिलेशनशिप। तो क्या उसको कोई ढंग का रिलेशनशिप मिलता है कि नहीं मिलता है, क्योंकि कुछ ना कुछ झोलझाल यहाँ पर होता ही रहता है, कुछ ऐसी सिचुएशंस आती रहती है जो बहुत ज़्यादा फनी होती हैं। द आइडिया ऑफ दिस ब्रदर इज़ टू मेक हर फील इंडिपेंडेंट एंड कम्प्लीट, जो शायद बहुत से लोगों को नहीं समझ में आएगा। बहुत से लोग इसको सेक्सुअलिटी के रूप में देखने लग जाएंगे, बट इंडिया में 1.3 बिलियन लोगों की आबादी है, और वो आबादी ऐसे ही नहीं बढ़ी है। देर आर सर्टन डिज़ायर्स, और उसके बारे में ना बात करने का मतलब ये नहीं कि ये डिज़ायर होती ही नहीं है। तो वो लोग बेशर्म है जो इसके बारे में डिस्कशन नहीं करते हैं। तो मैंने कुछ रिव्यूज़ पढ़े, मैंने कुछ मानव भाव जो रिव्यूअर्स अपने आप को बोलते हैं उसको बोला बड़ी बेशर्मी है, बड़ी बेशर्मी है। मेरे ख्याल से दोज गाइज आर इडियट्स, सो यू कैन इग्नोर देम एंड सी दिस सीरीज। क्योंकि फ्रॉम अ सब्जेक्ट पर्सपेक्टिव it is modern, it is bold, but it is relevant as well, which is more important, और at the same time it is funny as well। तो जो आपको लगेगा कि लोगों ने मोरालिटीज़ क्वेश्चन कर दिए हैं, बेसिकली मोरालिटीज़ क्वेश्चन नहीं कर दिए हैं। यहाँ पर थोड़ी सी ओपननेस दिखाइए, मेचोरिटी दिखाइए, ताकि वो एक दूसरे की बात को समझ पाएँ और कोई गलत डिसीजन या गलत रास्ते ना चले जाएँ। और यहाँ पर मीरा का फ्रेंड भी बहुत ज़्यादा, जो फ्रेंडशिप दिखाई गई है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। मीरा बेसिकली वसुधा राव की फ्रेंड होती है, वो काफ़ी ज़्यादा सपोर्टिव है। अब यहाँ पर भी कैरेक्टर्स को कंफ्यूज किया जा सकता है, क्योंकि वो लोग सोचेंगे शायद ये भी बस एक ही डायरेक्शन में इसका दिमाग जा रहा है सेक्सुअलिटी की तरफ। ऐसा नहीं है, शी इज़ बीइंग अ सपोर्टिव फ्रेंड थ्रू आउट। तो जब कभी भी कुछ भी फॉल्स होते हैं, क्योंकि वसुधा इज़ ट्राइंग टू बी एन इंडिपेंडेंट पर्सन ऑफ हर ओन आफ्टर शी हैज़ गॉट डाइवोर्स, तो उसको काफ़ी सपोर्ट फंक्शन की ज़रूरत है, चाहे वो उसके बच्चे के रूप में हो इमोशनल ट्रॉमा से बाहर आने के लिए, चाहे उसके भाई के हो, चाहे वो उसकी फ्रेंड मीरा ही क्यों ना हो। तो ये सारा सपोर्ट फंक्शन ही उसको हिम्मत देता है। क्या फाइनली उसको उसके मनपसंद लव मिलता है कि नहीं मिलता है, यही देखने वाली बात हो जाती है। और ये जो सारा ट्रियो है बेसिकली आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार लगेगा, मॉडर्न लगेगा, अपबीट लगेगा, और बड़ा ही अनलाइक आपको कुणाल कोहली लगेगा, क्योंकि कुणाल कोहली ने पहले जितने भी बीच में कुछ भी बनाया है, पिछले 10 साल से कुछ भी बनाया है, वो कुछ भी जमा नहीं है। और ये काफ़ी मेच्योर मेरे को लगी। आई थिंक राइटिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी यहाँ पर। जो चीज़ मुझे ज़्यादा अच्छी नहीं लगी हुई है कि थोड़ी सी ये ड्रैग है, बीच बीच में डायलॉग्स इनफेक्टिव हैं जो आप हटा सकते थे। और तीसरी चीज़ मुझे ये लगी कि ये 8 एपिसोड हैं, इस 8 एपिसोड को आपको हद से हद 5 पे रखना चाहिए था। आपने जो कहना सुनना था, जो मुद्दा था, वो आपने कह दिया। इतना ज़्यादा ट्रैक करने की ज़रूरत नहीं है। प्रोडक्शन डिज़ाइन की भी बात कर लेते, क्योंकि यहाँ पर जो घर का सेटअप है वो काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न है, जो बार्स वगैरह दिखाए गए हैं वो काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न है, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। कुछ लोग जब अच्छी चीज़ देखते हैं ना, मैंने एक चीज़ नोटिस करी है लाइफ में, कि वो अच्छी चीज़ से ना चिढ़ जाते हैं, और फिर उनको समझ में नहीं आता कि मैं ये चिढ़ रहा हूँ, और चिढ़ने की वजह से वो सिर्फ उसको डीमीन करने लग जाते हैं। ऐसा ही आपने देखा होगा कि पर्सनैलिटीज़ के साथ भी होता है। पहले करण जौहर को बोला कि यार ये तो बहुत ही सेल्फ मेड पर्सन है, फिर लगा कि वो एक बुलंदियों पे पहुंच गया है, तो अब उसको डीमीन करने लग गए, क्योंकि उनको लगा कि शायद वो इससे ईर्ष्या खाने लग गए, एंड ईर्ष्या को एक्सप्रेस नहीं कर पाए तो उसको डीमीन करने लग गए। ऐसा होता है।
ये ह्यूमन नेचर है, इससे कोई भाग नहीं सकता। आई एम नॉट प्रो और अगेंस्ट एनीबडी, आई एम जस्ट गिविंग एज एन एग्जाम्पल, ठीक है। तो मिलते हैं एक और रिव्यू, एक और अपडेट के साथ। हाँ, जाते जाते अगर मेरे को इसको अपना मूवी शूवी स्कोर देना हो तो मैं दूंगा B+। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब द चैनल। बाय बाय।